है जो कभी सच हो नहीं सकता, कि मैं तुम्हें इस कदर हासिल कर लूं जो कभी खो नहीं सकता। जिस तरह रोता हूं तुम्हें गैरों की बाहों में देखकर, उस तरह तो किसी की मौत पर भी रो नहीं सकता। एक एहसान हम पर करना, नजर में अगर आए कभी देख हमें नजरअंदाज ना करना। हम कोई दुश्मन तो नहीं, समझ लेना किसी अनजान को तुमसे मोहब्बत ही से। मेरी सारी कोशिशें नाकाम ही रही, शायद मेरी खता तुम्हारी मोहब्बत से दी थी बड़ी। अब इस खता के लिए सजा अगर मौत भी है तो कोई गम नहीं, सजा जो हमें हमारी मोहब्बत की मिली। मुझे लगता था कि तेरे अलावा कुछ नहीं है मेरे पास खोने के लिए। एक दिन माँ से लड़कर आया था तेरे साथ सोने के लिए, और जब मुझे मौत के मुंह में धकेल के अपना रास्ता बदल लिया था ना तूने, तो मेरी माँ ने जगह दी थी अपनी गोद में रोने के लिए। ये तसव्वुर की आंखें, ये तसव्वुर की आंखें, ये झुकती निगाहें, ये पूछे ये हमसे खता क्या है मेरी, तुम ही अब बता दो सजा क्या है मेरी। गर कर ही लिया है बिछड़ने का इरादा तो फिर घबराना कैसा, ये गमे उल्फत मनाना कैसा। अगर रजा है तुम्हारी तो खत्म करे क्या हमें कहां। तू खुद बता, तेरे दिए हुए जख्मों पर भी हंसता था ना मैं। तू खुद बता, एक वक्त था तेरी आंखों में तो बसता था ना मैं, और जिसे पैरों तले रोन दिया था मंजिल तक पहुंचने के लिए तूने। तो खुद बता, तेरे लिए ऐसा ही आम सा कोई रास्ता था ना मैं। दिल में मेरे कोई गिले शिकवे ऐसे जहन में न लाना, कभी तुम मेरी मोहब्बत हो जाना, और मेरी मोहब्बत कभी गलत हो ही नहीं सकती। हाँ बस कुछ नाराजगी है तुमसे भी और खुद से भी। हम इस रिश्ते को एक और मौका दे ना पाए, प्यार होते हुए भी इस रिश्ते को बचा ना पाए, अपने गुरूर को इश्क के सामने गिरा ना पाए। कह तो रहे अलविदा तुम्हें तुम्हारी हालात पर छोड़कर, पर अब न जाने कब किस मोड़ पर तुम्हें यूं किसी और के साथ दे के जिस्म से ये जान भी निकल जाए। पर अब तुमसे बिछड़ने के बाद तो मौत ही होगी मेरी आखिरी दवा। तो अब तुम जहाँ भी रहो खुश रहो, बस अब दिल से निकलती है यही। इंतकाम की आग को दिल में समा कर बोलते हैं, ऐसे यकीन नहीं आता तुले पल के भिगा कर बोलते हैं। और मेरी नफरत का अंदाजा लगा लेना इसी बात से तू, कि अब हर बात में झूठ बोलते हैं। और कि आज मैंने हर फैसला तुम पर छोड़ा है, एक तरफ खुली आज़ादी तो दूसरी तरफ शादी का जोड़ा। कि आज मैंने हर फैसला तुम पर छोड़ा है, एक तरफ खुली आज़ादी तो दूसरी तरफ शादी का जोड़ा है। और ये मत सोचना तुमसे बिछड़कर मर जाऊंगी मैं, और ये मत सोचना कि तुमसे बिछड़कर मर जाऊंगी मैं, क्योंकि तुमसे पहले भी इस दिल को बहुतों ने तोड़ा। बाजार लगा मोहब्बत का, सौदेबाजी जोरों से हुई, किसी को मिला खरीदार अच्छा, अपनी यारी चोरों से हुई। हमको हमी से चुराया उसने, अपना करीबी खास बताया उसने। लकीरें इन हाथों से फिसल गई, वक्त बदला तो वो भी बदल गई। जिस दिन अलग हुए तो मर जाऊंगी कहा करती थी, मोहब्बत ही नहीं हमारा। जब से उनकी नज़रों से उतर गया हूँ मैं, आधा ही जिंदा हूँ आधा मर गया हूँ मैं। जब से उनकी नज़रों से उतर गया हूँ मैं, आधा ही जिंदा हूँ आधा मर गया हूँ मैं। बाप की कमाई इज्जत फिर से बटोर कर, बाप की कमाई इज्जत फिर से निर्दयी लोग निर्दयी आंखों से देख कर देते हैं, जिस पैसे को पूजते हैं उसे ही फेंक कर देते हैं। जिस पैसे को पूजते हैं उसे ही फेंक कर देते हैं। एक गरीब जिसने रूखी सूखी खाई हमेशा, एक गरीब जिसने रूखी सूखी खाई हमेशा, जिसे ये तक नहीं पता कि रोटियों को सेक कर देते हैं। एक देखिएगा कि जब से मैं जिंदगी के उजाले में नहीं, बस ये समझो मैं खुद के संभाले में नहीं। कि जब से मैं जिंदगी के उजाले में नहीं हूँ, बस ये समझो मैं खुद के संभाले में नहीं हूँ। ब्याही बेटी से पूछा तू खुश तो है वहाँ, ब्याही बेटी से पूछा तू खुश तो है वहाँ, रोते हुए कहा माँ बुला ले मैं नहीं। बहुत शुक्रिया। चलिए एक नज़्म पर आता हूँ कि कोई गलती मुझसे हो जाए अगर, तुम्हारा एक माफ़ करना ही इस रिश्ते को बचा सकता है। अगर हम तुम ही नहीं निभा सके एक दूजे संग, तो फिर हम दोनों के संग और कौन निभा सकता है। हो सकता है इसके बाद मेरी और तुम्हारी ज़िंदगी में जो आए और भी परेशानियां लेकर आए,
क्या पता दिल से काला हो, अपने कर्मों की निशानियां लेकर आए और उसके बाद तुम भी पीछे पलट कर ना देख सको, मैं भी पलट कर ना देख सकूं। तस्वीरें एक दूजे की रखी थी जो तुम जला ना सको, मैं फेंक ना सकूं। मजबूरी के उस रिश्ते में हम दोनों कुछ ऐसे बंध जाएं जिसमें खुशियां कहीं शामिल ना हो। उस दर्द का एहसास भी हमें तब पता चले जब इश्क हो पर कामिल ना हो सकता है एक दूजे से बिछड़कर हम कामयाब भी बहुत हों, पर मुझे नहीं लगता कि वो सुकून कभी मिल पाएगा। तुम्हें लाखों में कबूलने की हिम्मत नहीं रहेगी मेरे लिए जो लड़ जाती थी तुम, वो जुनून नहीं मिल पाएगा। मेरे सपनों में ज़िंदगी भर आओगी तुम, तुम्हें भी था कोई एक दीवाना याद आएगा। बुढ़ापे में जब अपने अपने परिवार के साथ बैठेंगे तो मोहब्बत में गुजरा एक ज़माना याद आएगा। और अचानक याद आएंगे वो मंज़र, वो गलियां जिनमें कभी साथ घूमा करते थे, एक हमेशा एक दूजे की ताकत बनकर प्यार से माथे को चूमा करते थे। और जब कभी भी अपने बच्चों के साथ उन गलियों से गुजरना होगा तो ये बताना होगा कि ये गाय यहाँ तभी से है जब यहाँ एक गाड़ी आकर रुका करती थी। ये वही हसीन मोड़ है मेरी ज़िंदगी का जहाँ मैं उनसे कभी मिला करती थी। और जो बताते बताते हम दोनों के ही आँखों में नमी होगी, सब कुछ होगा हम दोनों के पास, बस एक दूजे की ही कमी होगी। और अपनी ज़िंदगी के जब उस आखिरी पड़ाव को हम पार कर रहे होंगे, अपने अपने हमसफ़र से एक झूठा प्यार कर रहे होंगे, बुढ़ापा सर चढ़ चुका होगा जब मौत नज़दीक आ चुकी होगी, हम दोनों की ही जवानी जब हाथों से जा चुकी होगी, उस एक आखिरी वक्त में हम एक दूजे को इतना याद आएंगे और अफसोस करेंगे अपने हर एक उस फैसले पर जिसने हमें अलग होने पर मजबूर किया। हर एक उस इंसान से नफ़रत होगी, हर शख्स पर गुस्सा आएगा जिसने हमें साजिशों से दूर किया। पर ये ज़िंदगी जब हाथों से निकल जाएगी तब ये वक्त याद आएगा जो अभी हमारे हाथों में है। कितना मज़ा आता है सारा दिन साथ रहकर, कितना ही सुकून रातों में है। बस एक दरख्वास्त है तुमसे कि मेरी सारी ही गलतियों को माफ़ करना, ज़िंदगी भर बस इसी तरह मेरे किरदार को साफ़ करना। पर मैं चाहता हूँ हम हमेशा साथ मिलकर लड़ें, चाहे जितनी भी परेशानियाँ राहों में हों। ज़िंदगी हंसी खुशी साथ गुजरे हमारी, मौत भी एक दूजे की बाहों में हो। अब दिल महफिलों से डरने लग गया है, आंखें किसी और से मिलने से पहले ही पीछे हटती हैं। खुदा तुझे भी एक दिन ऐसा दिखाए, क्योंकि तुझे भी तो पता चले कि भीगे हुए तकिए पर रात कैसे कटती है। तुझे भी तो पता चले कि भीगे हुए तकिए पर रात कैसे कटती है, कैसे छुप छुप कर रोया जाता है, कैसे पलकों के साथ साथ हाथों को भी भिगोया जाता है। तुझसे इतना प्यार करते हुए भी तुझे तड़पाने के बारे में सोचकर आंखें भर तो आती हैं, लेकिन मैं भी क्या। यानी मैं एक ही पेड़ को पानी देता आया, उस पत्रकार को जिंदगी की कहानी देता आया। यानी मैं एक ही पेड़ को पानी देता आया, आखिरी बार मिलने तो कुछ और ही सोच कर गया था, आते आते उसकी हर निशानी देता आया। आते आते उसकी हर निशानी देता आया। मैं इतना पागल कि एक प्यादे के चक्कर में, मैं इतना पागल कि एक प्यादे के चक्कर में दुश्मन को अपनी रानी देता आया। दुश्मन को अपनी रानी देता आया। बेटे को उसकी ज़रा भी कदर नहीं, बेटे को उसकी ज़रा भी कदर नहीं, बाप जिसके लिए हर कुर्बानी देता आया। बहुत शुक्रिया। एक मतलब दो शेर कि उसके जिस्म की तमन्ना नहीं, बस एक दीदार भी बहुत है। उसके जिस्म की तमन्ना नहीं, बस एक दीदार भी बहुत है। नाराज भी खूब होती है मुझसे, पर उसे प्यार भी बहुत है। उसके जिस्म की तमन्ना नहीं, बस एक दीदार भी बहुत है। नाराज़ भी खूब होती है मुझसे, पर उसे प्यार भी बहुत है। उस लड़की में वो सब कुछ है जो मुझे चाहिए था यार, उस लड़की में वो सब कुछ है जो मुझे चाहिए था यार। खूबसूरत तो वो है ही, समझदार भी बहुत है। खूबसूरत तो वो है ही और समझदार भी बहुत है। शेर खास की खूबसूरत तो वो है ही और समझदार भी बहुत है। तेरी माँ की तरफ से मैं लिख रहा हूँ, तू बस घर आ जा।
तेरी माँ की तरफ से मैं लिख रहा हूँ, तू बस घर आजा। तुझे याद भी बहुत करती है, ऊपर से बीमार भी बहुत है। तुझे याद भी बहुत करती है, ऊपर से बीमार भी बहुत है। एक नज़्म, फिर मैं अपनी जगह लेता हूँ। ये नज़्म कुछ इस तरीके से है कि आप मान लीजिए कि आप ट्रेन में बैठे हैं और बाहर खिड़की से जब झांक रहे हैं, बाहर चलती हुई आपको ट्रेन के साथ में चलती हुई 2 पटरियां नज़र आती हैं। ट्रेन के साथ में सामने वाली पटरियां जो नज़र आती हैं हम, तो बस उन्हीं पटरियों को किस तरीके से ऑब्ज़र्व किया है वो नज़्म के तौर पर देखें आप। कि मैं रेलगाड़ी के तीसरे डब्बे में 7वीं खिड़की पर बैठकर बाहर झांकते हुए मेरे साथ चल रही उन दोनों पटरियों को बहुत देर से ताक रहा था। और वो चांद जिसने पूरे सफ़र में मेरे साथ छुपन छुपाई का खेल खेला, कभी बादलों के पीछे छिप रहा था, कभी उन्हीं के पीछे से झांक रहा था। देखते ही देखते मैं उस सोच की इतनी गहराई में उतर चुका था कि अब वो 2 पटरियां मुझे साथ चल रहे 2 हमसफ़र की तरह लग रही थी, और उनकी ज़िंदगी भी ज़िंदगी के पूरे एक सफ़र की तरह लग रही थी। जिस सफ़र में उन्होंने साथ जीने मरने की कस्में खाई हों, कभी अलग ना होने के वादे किए हों, और जो कभी अलग होने का ख्याल भी मन में आए तो अचानक याद आए कि इतनी बड़ी रेलगाड़ी हमारे अलग होने से पलट जाएगी, और साथ ही बर्बाद होंगी उसमें बैठी कई जिंदगियां। तो यानी कि कई जिम्मेदारियों को, कई जिंदगियों को अपने कंधे पर उठाकर चल रहे उन 2 हमसफ़र के ही एक फैसले पर टिकी होती है कई लोगों की जिंदगियां। जैसे जैसे मेरा सफ़र बीत रहा था, मेरी सोच उतनी ही गहराई पकड़ रही थी। ये ख्यालों की ज़िंदगी एक अजगर बनकर मुझे और कस के जकड़ रही थी। मैंने उन पटरियों को धूप में जलते देखा, पत्थरों में पलते देखा, मुश्किलों से निकलते देखा, कभी कभी फिसलते देखा, मगर मजाल है कि एक दूजे से अलग होने का नाम भी ज़ुबान पर आए। जैसे जैसे गाड़ी अलग अलग जंक्शन पर रुक रही थी, मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। इस सफ़र को मैं इसलिए भी इतनी गहराई से जी रहा था क्योंकि इस सफ़र को मुझे भुलाना नहीं था। धीरे धीरे करके उन दोनों पटरियों ने जिंदगी की जाने कितनी ही मुश्किलों को, कितनी ही मंजिलों को एक साथ पार किया। मंजिल तक पहुंचने से पहले तक एक दूजे से बेहद प्यार किया। पर अचानक मेरी नज़र एक तीसरी पटरी पर पड़ती है जो उन दोनों पर बहुत देर से एक घात लगाए बैठी है। हौले से पास आती है, पूछती है क्यों उदास है तू, क्या दिल पर कोई बात लगाए बैठी है। एक नाराज़गी को मानो एक सहारा सा मिल जाता है, डूबते को जैसे किनारा सा मिल जाता है। तो बस फिर उसी का हाथ पकड़कर उसकी राहों को, उसकी मंजिलों को अपना माने, उसी के साथ ऐसे चल देती है जैसे पीछे कुछ छूट ही नहीं रहा। दोनों अपने अपने हमसफ़र से इस तरीके से फिर से वही वादे करते हैं जैसे पिछला कोई झूठ ही नहीं रहा। तो मैं क्या ये मान लूं कि मोहब्बत का ये सफ़र जिसके साथ शुरू हुआ है ज़रूरी नहीं उसी के साथ मंजिल हासिल हो, या फिर ये मान लूं कि इंसान मोहब्बत ही तब करे जब वो इतना काबिल हो कि उसकी मोहब्बत में इतना तो ज़ोर होना चाहिए कि पैरों में बंधी सारी ही बेड़ियां पिघल जाएं। हम सफ़र ज़िंदगी भर एक ही रहे। एक इल्ज़ाम जो मेरे सर आ गया है, तेरी बातों का मुझ में असर आ गया है। एक इल्ज़ाम जो मेरे सर आ गया है, तेरी बातों का मुझ में असर आ गया है। मैं इतना बदल गया हूँ क्या देखो, मैं इतना बदल गया हूँ क्या देखो, हाँ ज़्यादा नहीं मगर आ गया है। हाँ ज़्यादा नहीं मगर आ गया है। बाप ने अटपटी सी खुशी पर भी मिठाई बांटी, बाप ने अटपटी सी खुशी पर भी मिठाई बांटी। बेटा भागा था घर से अब घर आ गया है। बेटा भागा था घर से अब घर आ गया है। जब से पता लगा है वो उसी के साथ खुश है। जब से पता लगा है वो उसी के साथ खुश है। मेरे अंदर के सवालों को सब्र आ गया है। मेरे अंदर के सवालों को सब्र आ गया है। तुम्हें अगर नहीं आती याद तो कोई गिला नहीं। तुम्हें अगर नहीं आती याद तो कोई गिला नहीं। हमें भी भूल जाने का हुनर आ गया है। हमें भी भूल जाने का हुनर आ गया है। बस वही गज़ल मेरी पसंद आती है उसको।
बस वही गज़ल मेरी पसंद आती है उसको, उसके नाम का मिसरा जिधर आ गया है, उसके नाम का मिसरा जिधर आ गया है। अब तक वो डरती रही मुझे खोने से, पर अब तक वो डरती रही मुझे खोने से, पर अब मेरे अंदर भी थोड़ा सा डर आ गया है, मेरे अंदर भी थोड़ा सा डर आ गया है। तेरी मेहनत ने आखिर रंग दिखा ही दिया करन, तेरी मेहनत ने आखिर रंग दिखा ही दिया करन, सामने सर झुकाए खुद शिखर आ गया है, सामने सर झुकाए खुद शिखर आ गया है। एक नज्म, आज दरवाज़ों को बंद करके खुद ही से कुछ सवालात करने हैं। अभी तो मैं बस बर्बाद हुआ हूँ, अभी बस से बदतर हालात करने हैं। क्यों पनाह दी है आंसुओं को आंखों में जो आस्तीन का सांप बनकर पल रही है? क्यों रास नहीं आ रही ये कामयाबी तुझे, ये शोहरत इतनी क्यों खल रही है? तू इन्हें किसी और ही दुनिया में छोड़कर आजा, यादें जो ये तेरे साथ चल रही है। तंग आ चुका हूँ अब भुलाना चाहता हूँ तुम्हें, इतना पर भुला नहीं पा रहा। खुद को तो सुला लेता हूँ बहला कर, रोज तेरी यादों को सुला नहीं पा रहा। मेरे पास बैठकर मुझे गले लगाकर किसी दिन मुझे मनाती क्यों नहीं? तेरी खाई गई कसमें अगर इतनी ही झूठी हैं तो ये मौत कम वक्त आती क्यों नहीं? जो भी होगा तुम्हारे साथ, क्या तुम्हारा इतना ख्याल होगा उसे? तुम्हारे साथ रहने की खुशी या तुम्हें छोड़ देने पर मलाल होगा उसे? तुम्हें नहीं पता, तुम्हें पाने के लिए अब तक न जाने कितने रंग की चादरें दरगाह पर चढ़ चुकी हैं। एक दिन में 75 कश तुम्हारे नाम के लगाता हूँ, इस सब की तो जैसे आदत पड़ चुकी है। मुझे अच्छी तरह पता है तुम्हारा वापस आना नामुमकिन है, मगर तब भी दिल इंतज़ार में रहेगा। इन 4 दीवारियों में तो अब दम सा घुटता है, ये बंदा अब सिर्फ तुम्हारे प्यार में रहेगा। तुम्हारा साथ नहीं लिखा किस्मत में तो ये फूटी कौड़ी की भी तकदीर नहीं है। हर जगह से तुम्हें हटा चुका हूँ, अब मेरे बटुए में भी तुम्हारी तस्वीर नहीं है। अब तो ऐसा लगता है एक दिन तुम्हारी मोहब्बत में बिक जाऊंगा मैं, चांद को कभी मोहब्बत से देखना उसी में ही दिख जाऊंगा मैं। तुम जिंदगी भर खुद को पढ़ना और देखना मशहूर होते हुए, तुम्हारे इस दिए दर्द पर महरम लाखों नज़र